उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई खाना खाए और उस वक्त में ये दुआ पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह अतामननी हाज़त तआमा व रज़क़नीह मिन ग़ैरि हौलिन मिननी व तो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके पहले के सारे गुना माफ कर दिए जाएंगे जितना फायदा हमारा हो रहा है खाने के बाद की दुआ पढ़ने में खाने के बाद की दुआ में गुना माफ किए जा रहे हैं इतनी अच्छी बात है ना सिर्फ दुआ पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला गुना हैं, तो भाई खाने के बाद की दुआ के भी पढ़ने का एहतमाम हो बच्चों को पढ़ाएं हम पढ़ें घरों में बोले के दुआ पढ़ो कैसे मुसलमान भाई अगर ये सुन्नतें जिंदगी में नहीं है तो हम किस बात के मुसलमान हैं फिर किस बात के मुसलमान हैं भाई जैसी जिंदगी एक गैर मुस्लिम गुजार रहा है हम भी वैसे ही गुजार रहे हैं वो भी दुनिया के पीछे भाग रहा हम भी दुनिया के पीछे भाग रहे वो भी अपनी औलाद के फ्यूचर को सोच रहा हम भी अपने औलाद के फ्यूचर को सोच रहे वो भी बड़े बड़े घर बनाने फिक्रों में है हम भी बड़े बड़े घर बनाने फिक्रों में हमारी औलाद हमारी औलाद को हम बेहतरीन से बेहतरीन एजुकेशन दुनिया की देकर बाहर भेजकर लाखों कमा ले हमारा बच्चा और हमारा बच्चा अपना फ्यूचर बना ले ये फिक्रों में है मुस्लिम भी यही कर रहा है ना तो फिर हमें और उनमें फर्क कहा होगा ये छोटी छोटी बातें जिसको हम छोटी समझकर इग्नोर कर देते हैं आमतौर से बाजाय अमल में छोटी है लेकिन कदर में सवाब में बहुत बड़ा दर्जा रखती है इसके जरिए से हमारे और गैर मुस्लिम की जिंदगी में फर्क होता है गैर मुस्लिम क्यों पढ़ेगा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्ला बरकतिल्ला लेकिन हम पढ़ेंगे गैर मुस्लिम क्यों कहेगा बिस्मिल्लाह लेकिन हम कहेंगे गैर मुस्लिम क्यों पढ़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह वजअलना मुस्लिमीन लेकिन हम पढ़ेंगे ना हमारे गुना भी माफ किए जाएंगे अल्लाह ताला सवाब भी आता फरमाएंगे इन दुआओं की बरकत से क्या पता कि अल्लाह ईमान की हालत में खातिमा दे दे? समझ में आ रही है बात इसलिए सुन्नतों को अपनी जिंदगी में लाने की फिक्र करें यह दुआ पढ़ना चाहिए अलहमद लादी अफामना मुशरिमी या दूसरी वाली दुआ